हेलो फ्रेंड, देख सकते हैं किस प्रकार से हमने इसमें जुगाड़ लगाया है। कूलर का मोटर है और देख सकते हैं ये किस प्रकार से है। इसको हमने छोटा ब्लेड जो फैन का आता है उसी का हमने इसमें रिपीट करके लगाया है। देखिए रिपीट किस प्रकार से हुआ है और ये बहुत ही बढ़िया काम कर रहा है दोस्तों। चलिए देखिए इसको टेस्टिंग करके बताते हैं। अगर ये वीडियो आपको अच्छा लगा है तो वीडियो को लाइक करें और शेयर करें और सब्सक्राइब